वेलकम बैक। मैं हूँ इस टाइम लंदन के स्टैनस्टेड एयरपोर्ट पर और ट्रैवल कर रहा हूँ। आज मैं लंदन से जर्मनी और इस टाइम रात के 8 बजे हैं। मेरी फ़्लाइट है तकरीबन 10 बजे। ये फ़्लाइट जो थी ये शेड्यूल थी पहले 8 बजे, मगर जर्मनी में तमाम फ़्लाइट्स जो हैं वो कैंसिल हो रही हैं क्योंकि वहाँ पे स्नो स्टॉर्म है। सो लेट्स सी क्या बनता है। मेरी फ़्लाइट है अभी लंदन से जर्मनी की। रात के 9 बजे का टाइम है। मेरी फ़्लाइट ऑलरेडी 4 घंटे डिले हुई है। कल भी मेरी फ़्लाइट थी, मैं कल भी एयरपोर्ट पर आया, मगर कल भी मेरी फ़्लाइट जो है कैंसिल हुई क्योंकि जर्मनी आजकल बहुत शदीद स्नो स्टॉर्म की जद में आया हुआ है। वहाँ पर आजकल बर्फ़ का तूफ़ान आया हुआ है। बहुत ज़्यादा फ्रीजिंग टेम्परेचर है जिसकी वजह से 90% जो फ़्लाइट्स हैं जर्मनी स्पेशली फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट की वो कैंसिल हो गई हैं। आज मैं फिर अपनी किस्मत आजमाने के लिए एयरपोर्ट पे बैठा हुआ हूँ और अलबत्ता इट लुक्स लाइक कि आज फ़्लाइट जो है वो फ्लाई कर जाएगी क्योंकि बोर्डिंग अनाउंसमेंट हो चुकी है और मैं जाता हूँ बोर्डिंग के लिए। और इस टाइम लंदन में टेम्परेचर है -10 और -15 होगा फ्रैंकफर्ट में। लेट्स सी, होप फॉर द बेस्ट।
जर्मनी पहुंचा हूँ और हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है। हान एयरपोर्ट्स पे उतरा हूँ, फ़्लाइट डाइवर्ट हो गई फ्रैंकफर्ट की जगह हान पे, और अभी यहाँ से शटल के ज़रिए फ्रैंकफर्ट पहुँचेंगे। मेरे एक बहुत ही अच्छे और प्यारे दोस्त मिले हैं बैग का,